हेलो एवरीवन, आई एम संजय राठौर। आई हैव सिक्योर्ड ऑल इंडिया रैंक 35 इन जेआरएफ इकोनॉमी, ऑल्सो नोन एज ICRPG इन 2021, एंड करेंटली आई एम परस्यूइंग माई मास्टर्स इन इकोनॉमी फ्रॉम GVPUAT पंतनगर उत्तराखंड। इन दिस पेपर वी विल ट्राई टू सॉल्व द न्यूमेरिकल आस्क्ड इन ICRPG और जेआरएफ इकोनॉमी 2021 एग्जाम। सो द फर्स्ट क्वेश्चन वॉज, हाउ मच एरिया कैन बी इरीगेटेड विद अ फ्लो रेट ऑफ 30 liters पर सेकेंड फॉर 10 hours अ डे वैन इरीगेशन रिक्वायरमेंट ऑफ द 100 days ड्यूरेशन क्रॉप इज 50 cm। तो इसमें सबसे पहले वी हैव टू फाइंड टोटल अमाउंट ऑफ वाटर, ओके, एंड देन वी हैव टू डिवाइडेड फ्रॉम टू द वाटर नीडेड फॉर 1 hectare। सो हियर इज द सॉल्यूशन। इन दिस area irrigated we have to find, and given is flow rate, that is 30 liter per second, and duration, that is 10 hours a day, and base period is 100 liter days, and irrigation required per hectare is 50 centimeter, or you can say 50 hectare centimeter, which will be equals to 50 lakhs liter of water, because in 1 hectare centimeter is equals to 1 lakh liter of water. Okay, so here is the formula: total amount of water needed during the crop period and divided by the irrigation required per hectare. So the total amount of water will can be calculated through 30, that is liter per second flow rate, and this is given in hours per second. Sorry, hours in a day, so we need to convert it into seconds. So for converting into second, it will be multiplied by 60 into 60, and this is 10, and this is 100, that is base period, and divided by the area amount of water required for 1 hectare. So when we will calculate this, then we will find the answer 21.6 hectare, which is the third one, 21.6 hectare. Then the next question is amount of what. In this question, amount of mixed fertilizer grade, that is given 12:32 and 16, and we also have to find urea and MOP, that is muriate of potash, and the rate of application of nitrogen is 100 kg per hectare, P2O5 is 50 kg per hectare, and K2O is 50 kg per hectare in a rice. So in this question, we have to find first P2O5, because there is no fertilizer like urea or MOP, straight fertilizer, for phosphorus. So we have to apply the whole phosphorus P2O5 from this mixed fertilizer grade. So the solution is, I have solved this question. So the amount of mixed fertilizer grade we have to find, and grade is 12:32:16. We also have to find the amount of urea and MOP. So okay, actually this is writing mistake. Nitrogen will be 100 kg per hectare, okay, and we need to find first P2O5. So the formula for calculating the fertilizer, commercial dose of fertilizer, is 100 divided by amount of fertilizer, like P2O5 is 32% in this fertilizer grade, and amount of P2O5 that will be applied. So when we will solve this, then we will get amount of fertilizer grade, that is 156.25 kg. So in this we have applied 156 kg fertilizer grade, jo ki 12, 32, and 16 ke ratio mein hai. To isse jo hai nitrogen bhi jayega and K2O bhi jayega, theek hai. To hame jo hai 156 kg se jitna nitrogen jayega, use hum minus कैलकुलेट कर लेंगे, एंड देन
100 से माइनस करेंगे, है ना, जितना मतलब नाइट्रोजन हमें 100 अप्लाई करना है, तो 156 केजी जब हम P2O ये फर्टिलाइज़र ग्रेड अप्लाई करेंगे तो नाइट्रोजन भी जाएगा उससे, तो जितना फर्टिलाइज़र ग्रेड से नाइट्रोजन गया, ठीक है, तो उसे हम माइनस कर लेंगे जितना हमें टोटल अप्लाई करना है उससे, तो 100 हमें टोटल अप्लाई करना है, तो जितना फर्टिलाइज़र ग्रेड से जाएगा हम उतना इससे माइनस कर देंगे, देन हमारा जो है यूरिया का अमाउंट आ जाएगा इससे। तो ये फाइंड करने के लिए जो है पहले आरडीएन, आरडीएन मीन्स रिकमेंडेड डोज ऑफ नाइट्रोजन, है ना, जो कि 100 है, माइनस 156 अपॉन 100 अपॉन 12, 100 यहाँ पर परसेंट एक्चुअली करेक्शन कैलकुलेशन फैक्टर जो है ये फाइंड करने के लिए 100 अपॉन 12, जैसे कि वहाँ पर हम यूरिया का अमाउंट फाइंड करने के लिए करते हैं, तो सेम यहाँ पर 12 से जो है हम डिवाइड करेंगे 100 को, एंड देन अगेन 156 से जो है जितना हमारा आंसर आएगा उसे हम 156 से डिवाइड करेंगे, देन माइनस कर देंगे जितना हमारा आरडीएन है, रिकमेंडेड डोज ऑफ नाइट्रोजन दैट इज 100, तो इसको कैलकुलेट करने के बाद जो है 81 केजी नाइट्रोजन आएगा, अप्रॉक्सीमेटली 81 केजी नाइट्रोजन जो आएगा, जो कि हमें यूरिया के थ्रू देनी है, तो यूरिया के थ्रू जो है देन अगेन सिंपली कैलकुलेट कर सकते हैं हम, 81 हमें नाइट्रोजन देना है यूरिया के थ्रू, देन इसका फॉर्मूला होता है 100 अपॉन परसेंटेज ऑफ दैट पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट दैट इज नाइट्रोजन, तो यूरिया में नाइट्रोजन 46.6% होता है, तो हम 100 से डिवाइड करेंगे 46.6 को, और जितना हमें अप्लाई करना है नाइट्रोजन उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यूरिया का अमाउंट आ जाएगा 176.5 केजी पर हेक्टेयर। देन नेक्स्ट है सेम मेथड से जो है हम K2O को है जो है फाइंड कर लेंगे, तो इसमें जो है K2O जो है फर्टिलाइज़र ग्रेड से कितना गया पहले हम वो फाइंड कर लेंगे, तो RDK दैट इज़ रिकमेंडेड ऑफ पोटेशियम जो कि 50 केजी है, है ना, एंड डिवाइड कर देंगे 156 अपॉन 100 अपॉन 16, तो ये अप्रॉक्सीमेटली 25 केजी आ जाएगा। फिर MOP के जो है MOP में 60% होता है फॉस्फोरस, तो 100 डिवाइडेड बाय 16 इंटू 25 ये हमारा अमाउंट आ जाएगा MOP का, ठीक है। तो एक्चुअली अगर हम क्वेश्चन को देखें, क्वेश्चन में जो ऑप्शन को देखें, तो फर्टिलाइज़र ग्रेड का आंसर आ रहा है 156 और ऑप्शन में सिर्फ 156 है, तो आप जो है आंसर फॉस्फोरस का अमाउंट निकालने के बाद डायरेक्टली जो है टिक कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर अदर ऑप्शन में 156 नहीं दिया है, अगर अदर ऑप्शन में भी 156 दिया है तो आपको फिर यूरिया एंड MOP भी फाइंड करना पड़ेगा, तो वो मेथड मैंने बता दिया है, अगर नेक्स्ट ईयर या इस साल क्वेश्चन आता है तो वो मेथड भी आपको आना चाहिए। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें 10th, अ व्हीट क्रॉप ग्रोन ऑन 2 हेक्टेयर एरिया, 2 हेक्टेयर एरिया प्रोड्यूस 10 टन ग्रेन, 10 टन मीन्स 100 क्विंटल ग्रेन एंड रिक्वायर्ड 5 इरीगेशंस ऑफ 6 सेंटीमीटर ईच, यहाँ पर जो ईल्ड दिया है वो 2 हेक्टेयर का दिया है, बट इरीगेशन का जो अमाउंट दिया है वो पर हेक्टेयर के बेसिस पे दिया है, इसमें हमें वी हैव टू फाइंड वाटर यूज एफिशेंसी, तो यहाँ पर मैंने सॉल्व कर रखा है इसको, तो इसका सॉल्यूशन होगा लाइक एरिया हमारे पास 2 हेक्टेयर है, इसका फॉर्मूला होता है वाटर यूज एफिशिएंसी का ईल्ड अपॉन ET, ET मीन्स ET इक्वल्स टू होता है अपना इरिगेशन रिक्वायरमेंट, तो इरिगेशन रिक्वायरमेंट कहाँ से आ जाएगा अपना, इरिगेशन जो है जो टोटल हमने अमाउंट ऑफ वाटर जो हमने अप्लाई किया है वो कैसे आ जाएगा, 5 इरिगेशन दे रहे हैं 6 सेंटीमीटर डेप्थ की, तो टोटल कितना हो जाएगा 30 सेंटीमीटर, और यू कैन से 300 हेक्टेयर mm, 30 हेक्टेयर सेंटीमीटर और 300 हेक्टेयर mm, क्योंकि जो यूनिट होता है वाटर यूज एफिशिएंसी का दैट इज़ केजी पर हेक्टेयर mm, तो हम सेंटीमीटर को यहाँ पर हेक्टेयर mm में कन्वर्ट कर लेंगे और ईल्ड को जो है केजी में कन्वर्ट कर लेंगे, वो भी पर हेक्टेयर बेसिस पे, तो पर हेक्टेयर में कितना हो जाएगा अपना ईल्ड 5000 एंड हेक्टेयर में वाटर हो जाएगा 300, जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा इसका 16.67, जो कि आई थिंक सेकेंड वाला ऑप्शन है 16.67। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें वॉल्यूम ऑफ वाटर रिक्वायर्ड टू स्प्रे ऑफ हर्बिसाइड इन 2 हेक्टेयर लैंड इफ 2 लीटर वाटर इज यूज फॉर अ स्वैत, ओके, तो यहाँ पर हम देखें अगर 1.4 मीटर × 50 मीटर, है ना, जो स्वैत है ना, इसको स्प्रे करने के लिए 2 लीटर वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, तो यहाँ पर जो है हमें 1 लीटर वाटर में कितना एरिया स्प्रे होगा, तो इट विल बी अप्रॉक्स 35 मीटर स्क्वायर पर लीटर, तो 1 लीटर में जब 35 मीटर स्प्रे हो रहा है तो 20,000 मीटर स्क्वायर में कितना होगा, है ना, तो 35 को डिवाइड कर इट मीन्स के हम 20 जो 2 हेक्टेयर एरिया है हमारे पास दैट इज़ इक्वल्स टू 20,000 मीटर स्क्वायर, इसको डिवाइड कर देंगे हम 35 से, तो आपका आंसर आ जाएगा अप्रॉक्सीमेटली 571
लीटर, यहाँ पर इसका सॉल्यूशन है, यू कैन से, यू कैन सी देन ये सिंपल क्वेश्चन है। वीट जो है, वीट साइंस से काफ़ी न्यूमेरिकल आते हैं, लास्ट ईयर 2020 में भी आया था, तो कंपेरेटिवली 2020 का जो न्यूमेरिकल था वो काफ़ी ईजी था 2021 के कंपेरिजन में देखें तो। इसका सॉल्यूशन है लाइक वीट कंट्रोल एफिशिएंसी पूछा है इसमें, तो इसका फॉर्मूला होता है कि वीट का जो पॉपुलेशन है कंट्रोल प्लॉट में कितना है माइनस ट्रीटेड प्लॉट में कितना है डिवाइडेड बाय कंट्रोल प्लॉट इनटू 100। तो 361 जो है कंट्रोल प्लॉट में है माइनस 190 डिवाइडेड बाय 361 इनटू 100। तो ये आपका जो है सॉल्व करेंगे जब इसको, तो आई थिंक ये 47 इसका आंसर आएगा, 47.3 थर्ड वाला। तो यहाँ पर मैंने इसको सॉल्व किया है, यू कैन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें अमाउंट ऑफ बासलिन जो है 45 EC फॉर अ प्लॉट ऑफ 50 मीटर, ये वाले क्वेश्चन जो है ये भी हमेशा आते हैं। इसमें हर्बिसाइड का रिकमेंडेड डोज दिया रहेगा इधर इन AI और कमर्शियल डोज, तो जो है एक पर्टिकुलर एरिया के लिए जो है आपको फाइंड करना होता है। तो ये इस टाइप के क्वेश्चन हर साल आते हैं, तो इसमें 50 × 40 मीटर जो इसका एरिया है इसमें फाइंड करना है। यहाँ पर कमर्शियल डोज जो है फाइंड करना पड़ेगा, यहाँ पर जो है AI पे AI डोज जो है दिया गया इसका, है ना, केमिकल डोज। तो इसका मैंने सॉल्यूशन किया था यहाँ पर। इसके दो एक्चुअली मेथड होंगे, तो दोनों देख लेना, एक इसमें से एक ईजी है शॉर्टकट यू कैन से। तो जब कमर्शियल डोज हम निकालते हैं तो सेम जैसे हम यूरिया से यूरिया जो है नाइट्रोजन निकाल, इट मीन्स के यूरिया का हम की क्वांटिटी अमाउंट निकाल रहे थे ना, तो वैसे ही यहाँ पर यूरिया ना होके यहाँ पर एक पर्टिकुलर हर्बिसाइड है, तो फॉर्मूला सेम है दोनों का। लाइक यहाँ पर अगर 45 EC है, इट मीन्स के नाइट्रोजन है, यहाँ पर जो यूरिया में नाइट्रोजन था यहाँ पर 45 EC नाइट्रोजन है, यू कैन रिलेट। तो जब इसका बासलिन हम अमाउंट निकालेंगे तो समझ लो ये यूरिया है, है ना, तो सेम यहाँ पर कैलकुलेशन होता है, यहाँ पर कोई डिफरेंस नहीं है इसका। तो रेट ऑफ एप्लीकेशन जो है 0.75 है KG पर हेक्टेयर, तो सेम फार्मूला है यहाँ पर 100 डिवाइडेड बाई 50 × 0.75, तो आपका KG पर हेक्टेयर में अमाउंट आ जाएगा 1.667, है ना। तो इसका अगर 2000 मीटर स्क्वायर में निकालना है तो दो मेथड हैं, या तो आप 2000 मीटर स्क्वायर से निकाल लें, लाइक 1.667 × 2000 मीटर स्क्वायर डिवाइड बाई 10000 मीटर स्क्वायर, 1.67 जो है 10000 में है तो 2000 में कितना होगा, है ना, तो ये आपका आंसर 0.333 KG। या फिर 2000 मीटर स्क्वायर को हम 0.2 हेक्टेयर भी लिख सकते हैं, तो इसको डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दीजिए आप जो KG पर हेक्टेयर अमाउंट है उससे, तो ये आपका आंसर आ जाएगा 0.3333, इसमें ज़्यादा कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो शॉर्ट में आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें इसमें जो है अमाउंट नहीं दिया था टेमोट्रायोन का, जैसे यहाँ पर जो फ्लूक्लोरीन का जो है अमाउंट दिया है यहाँ पर, बट यहाँ पर टेमोट्रायोन का अमाउंट नहीं दिया था, इसलिए जो है इसका इसको जो है डिसकंटिन्यू कर दिया था एक क्वेश्चन को। तो इसका मार्क्स तो सभी को मिला था वैसे, बट अगर हम देखें तो टेमोट्रायोन का जो डोज होता है मेज के लिए, ये काफ़ी पॉपुलर हर्बिसाइड है इसमें मेज में, जो कि लॉडिस नाम से आता है, तो 120 ग्राम जो है AI पर हेक्टेयर जो है, है ना, ये इसका रिकमेंडेड डोज है। तो अगर इसको कैलकुलेट करेंगे हम, तो सेम फार्मूला है इसके लिए भी जो हमने इससे पिछले वाले क्वेश्चन को सॉल्व किया था जिस तरीके से, सेम है। लाइक लॉडिस जो है 34.4% सॉल्युबल कंसेंट्रेट 6000 मीटर स्क्वायर के लिए कितना होगा, या फिर 0.6 हेक्टेयर के लिए कितना होगा, तो हम पहले 1 हेक्टेयर के लिए कमर्शियल डोज निकाल लेंगे, 100 डिवाइड बाई 34.4 × 120, तो ये अप्रॉक्सीमेटली हो जाएगा 350 ग्राम पर हेक्टेयर, एंड 0.6 से जब हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा अपना 210 ग्राम, है ना। तो इसका ऑप्शन जो है दैट इज़ थर्ड, एंड थर्ड ही ऑप्शन माना था उन्होंने, है ना। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें लाइक क्वान्टिटी ऑफ सीड रिक्वायर्ड फॉर सोइंग डायरेक्ट, इसमें जो है सीड रेट के बारे में पूछा है, है ना, सीड रेट इसमें फाइंड करना है 1000 मीटर स्क्वायर और 1 मीटर स्क्वायर 1 हेक्टेयर एरिया के लिए पूछा है। इसमें स्पेसिंग दिया है 20 cm × 5 cm, एंड टेस्ट वेट जो है 1000 ग्रेन्स का, दैट इज 20 ग्राम, एंड जर्मिनेशन प्योरिटी परसेंट बोथ आर 90%। तो इसका फॉर्मूला होता है ना कि एरिया इंटू जो आपका वेट है डिवाइडेड बाय प्योरिटी परसेंट, जर्मिनेशन परसेंटेज, एंड जो अपना स्पेसिंग है, ठीक है। तो एरिया है यहाँ पर हमारा 10000, है ना, वेट है अपना, टेस्ट वेट है 20 ग्राम, एंड प्योरिटी परसेंटेज जो है 90 है, एंड फिजिकल जर्मिनेशन परसेंटेज है 90, ठीक है, और टेस्ट वेट 20, स्पेसिंग जो है इसमें 20 है, ये सेंटीमीटर में है, तो इसको मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम 100 से डिवाइड करेंगे तो 100 जो है ऊपर चला जाएगा, देन अगेन 5 सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो डिवाइड करेंगे 100 से, तो ये भी 100 ऊपर चला जाएगा इसमें, और
टेस्ट वेट जो है वो 1000 ग्रेन का होता है, इसलिए हम 1000 से डिवाइड करते हैं, और इसको केजी में करने के लिए, कन्वर्ट करने के लिए अगेन हम 1000 से डिवाइड करते हैं, तो 1000 यहाँ पर एक और होता है। जब इसको हम पूरा सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा आपका 24.7 kg। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, फॉर अ फील्ड एक्सपेरिमेंट कंडक्टेड इन RBD, डिज़ाइन जो है यहाँ पर RBD है एंड 4 रेप्लीकेशन इसमें एंड 6 ट्रीटमेंट्स हैं। यहाँ पर स्टैंडर्ड एरर मीन जो है कंप्यूट करना है हमें, और जो इसका एरर सम ऑफ स्क्वायर है वो दिया हुआ है 120। तो इसका फॉर्मूला होता है सिग्मा अपॉन अंडर रूट आर, दैट इज रेप्लीकेशन। तो यहाँ पर सिग्मा जो है मीन सम ऑफ एरर है ना, इसका फॉर्मूला होता है SSE, दैट इज़ 120। एंड जो RBD डिज़ाइन है इसमें हम जो हम एरर निकालते हैं उसका फॉर्मूला होता है R-1 T-1। तो जब हम 120 को 3 × 5 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर 8 आएगा, जो कि सिग्मा स्क्वायर का है ना। जब हम रूट को लेफ्ट हैंड साइड जो है शिफ्ट करेंगे तो अपना आंसर आ जाएगा 2.83, ये सिग्मा का हुआ। और सिग्मा में जब हम सिग्मा की वैल्यू से जब हम डिवाइड करेंगे अंडर रूट रेप्लीकेशन को, तब हमें आंसर मिलेगा 1.41। तो डिज़ाइन से क्वेश्चन जो है आते हैं हर साल, जैसे 2019 में एक एफ रेसो से क्वेश्चन आया था, तो डिज़ाइन से जो है क्वेश्चन आते हैं, तो वो भी आप जो है अच्छे से पढ़ लीजिएगा। एंड इसमें नेक्स्ट चीज़ जो है, आई थिंक 9 न्यूमेरिकल्स ही आए थे 2021 एग्ज़ाम में। एंड वी ऑल्सो ऑर्गेनाइज द कोचिंग फॉर GRF इकोनॉमी SLPG, दैट इज इन ऑन ऑनलाइन मोड एंड इन दिस ओके। तो जो 2023 के लिए जो बैच है वो स्टार्ट हो चुकी है, अगर आपको एडमिशन लेना है 2023 के लिए तो आप ले सकते हैं। इसमें आपको रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगी जो कि मंथली बेसिस पे रहेगा। तो इसके लिए आप जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जो यहाँ पर जो नंबर दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। देन इकोनॉमी का अगर आपको टेस्ट सीरीज लेना है तो जो वेबसाइट है हमारा www.exam.turkeyagriculture, इसमें डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा अगर आपको चाहिए होगा इकोनॉमी की टेस्ट सीरीज, तो आप परचेज़ कर सकते हैं। जो कि इसमें फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी है 10 एंड चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट भी है एंड अदर सब्जेक्ट्स भी हैं। इसमें लाइव टेस्ट भी अभी चल रहा है एग्ज़ाम से पहले पहले जो कि हो जाएगा, तो यू कैन परचेज इट। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग।